5 साल से भूखा चिंपांजी अपनी सभी भेड़ भून कर खा जाता है, लेकिन अभी उसका पेट नहीं भरा था। इसलिए चिंपांजी सांप का पेड़ लगाने का सोचता है, मगर उसके पास एक बीज नहीं था, जिससे चालाक चिंपांजी सांप को पकड़कर गड्ढे में भर देता है। अब खून सींचना बचा था। जब चिंपांजी पक्षी खोजने निकलता है, उल्लू मिल जाता है, मगर चिंपांजी को कौवे का खून सींचना था, इसलिए चिंपांजी फिर खोजता है। तभी काला कौवा दिखता है। समझदार चिंपांजी उस कौवे को जबरदस्ती पकड़ता है, फिर उसी गड्ढे में निचोड़ देता है, जिससे सारा गड्ढा खून से सिंच जाता है। अब चिंपांजी दूसरे दिन देखता है, पेड़ ढेर सारे सांपों से लदा था। भूखा चिंपांजी जब फाड़ कर सांपों को खाता है, उसका पेट भर जाता है।